सबको प्रेज द लॉर्ड। आज मैं फिर से आप लोगों के लिए और एक अनबॉक्सिंग वीडियो लेके आया हूँ। आज हम लोग अनबॉक्सिंग करेंगे मेरे कीबोर्ड का एक कीबोर्ड स्टैंड, और ये मैंने ऑर्डर किया है ऑनलाइन से। ये हमारा कैडेंस का है, कैडेंस कंपनी का है। और जैसे कि मैंने बताया था कि मैंने पहले कैडेंस का एक माइक्रोफोन स्टैंड ऑर्डर किया था, वो बहुत ही सुंदर आया था, तो इसलिए मैंने मेरे कीबोर्ड के लिए ये कीबोर्ड स्टैंड भी ऑर्डर कर लिया, और वो भी कैडेंस कंपनी का। तो आइए बिना और समय को वेस्ट किए हम लोग ये कीबोर्ड स्टैंड को अनबॉक्सिंग करते हैं। चलिए फटाफट से इसको खोलते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या हमें प्रोडक्ट मिला है, किस टाइप का। ये बहुत ही, इसका वेट बहुत है। ये निकल क्यों नहीं रहा है? ये बहुत ही टाइटली पैक्ड हुआ है, इसलिए आसानी से निकल नहीं रहा है। इसको हम साइड कर देते हैं, और आप ये देख पा रहे होंगे ये कैडेंस कंपनी का, इसका ब्रांडिंग। जैसे मैंने सोचा था ठीक उसी प्रकार ये प्रोडक्ट मुझे मिला है। आप देख पा रहे होंगे ये क्वालिटी इसका बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी कैडेंस मेंटेन करता है, और ये पूरा हैवी ड्यूरेबल ये प्रोडक्ट है। देखिए आप, इसका वेट भी अच्छा है। ये इसका लेग, ये 4 ठो, उसके बाद यहाँ सब ये स्क्रू एंड और क्या क्या होगा इसमें देखेंगे। ये एक्स स्टैंड है दोस्तों, आजकल बहुत ही ये फेमस है ये एक्स स्टैंड। इजी टू कैरी और इजी टू यूज भी है। ये आप देखिए, इसका ये कैप दिया गया है, सॉरी ये कैप नहीं है, इसको थोड़ा साइड करते हैं। ये सब स्क्रू इसका दिया गया है, ये स्क्रू सब है। ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं इस वीडियो को स्किप करूंगा। इसको फिटिंग करने के बाद आपको फिर से दिखाऊंगा, नहीं तो ये वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा। इसको कैसे फिट करना है, क्या करना है, मुझे देखना पड़ेगा, और उसको लगाने के बाद, सब कुछ सेट करने के बाद मैं आपको फाइनल इसका कैसे दिखता है ये मैं आपको दिखाऊंगा। तब तक के लिए कीप ऑन वेटिंग। तो दोस्तों आप देख पा रहे होंगे इसे मैंने फिट कर दिया है। ये करीब मुझे 10 से 12 मिनट लगा इसको सेटिंग करने के लिए। इसको आप देख सकते हैं, ये कहाँ गया वो,
ये देखिए, ये आप देख सकते हैं, ये एक छोटा सा की दिया गया है और इस की के माध्यम से यहाँ जो भी इसका नट, जो जितना भी सब नट है ये सब फिटिंग हुआ है। तो ये की को आपको अच्छे से रखना पड़ेगा, इसको अगर आप खो देंगे तो ये सब बाद में खोलने के लिए आप प्रॉब्लम फेस कर सकते हैं। तो इसको अच्छे से ध्यान से रखना है इसको। तो अभी ये पूरा रेडी है और मैं मेरा कैसियो को इसके ऊपर, मेरा ये कीबोर्ड है मेरा रोलैंड XPS 10 को इसके ऊपर रख के आपको दिखाऊंगा ये कैसे फिट होता है। लेकिन एक जेन्युइन रिव्यू दे रहा हूँ, ये स्टैंड बहुत ही हाई क्वालिटी का है और बहुत ही स्ट्रॉन्ग है और ये ज़रूर अच्छा लास्टिंग करेगा, बहुत दिन तक चलेगा। इसको आप बेफिक्र होकर आराम से इसको आप ऑर्डर कर सकते हैं। अगर आपको चाहिए होगा आपके कीबोर्ड के लिए एक कीबोर्ड स्टैंड, तो आप इस कैडेंस के कीबोर्ड स्टैंड को आंख बंद करके पूरा ट्रस्ट करके आप इसको खरीद सकते हैं। तो आइए मैं आपको दिखाता हूँ। ये मेरा XPS 10 और ये इसको हम इसके ऊपर रखते हैं और देखिए दोस्तों, देखिए ये पूरा सेट है और आप चाहे तो इसको यहाँ से आराम से ऊपर नीचे कर सकेंगे। ये कुछ इस तरह से लगेगा जब आप आपका कीबोर्ड इसके ऊपर रखोगे। तो इसको मैं उतार देता हूँ, इसको हम साइड कर देते हैं। इसको देखिए, इसको आराम से आप एडजस्ट कर पाओगे। ये लंबा हो जाएगा, अगर चाहे तो आप इसको और छोटा करके इसको ऐसे कर सकेंगे। आपको जैसे मर्जी आप इसको वैसे यूज़ कर पाओगे। तो बस आज के लिए इतना दोस्तों। अगर आपको मेरा वीडियोस अच्छे लगते हैं, अगर आप चाहते हैं कि मैं और ऐसे अच्छा और भी वीडियोस बनाऊं, तो मुझे सपोर्ट करिए, मेरे चैनल को लाइक करिए, मेरे इस वीडियो को लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो दोस्तों मिलते हैं फिर और एक नए वीडियो में। तब तक के लिए परमेश्वर आप सबको आशीष दे। आमीन।